ट्रेन नहीं, अब सुरक्षा भी आएगी। छोटी से छोटी हरकत भी कैमरे में रिकॉर्ड हो जाएगी। रेलवेज ने एक बड़ा कदम उठाया है। 15,000 इंजन और 74,000 कोचेस अब हाई टेक सर्विलेंस के अंदर आएंगे। हर कोच में 4 सीसीटीवी दोनों दरवाजों पर और इंजन में 6 कैमरा। ये कैमरास लो लाइट में भी क्लियरली रिकॉर्ड करेंगे। माइक्रोफोन्स भी इंस्टॉल होंगे ताकि विजुअल के साथ आवाज भी हो। और हाँ, ये सब STQC सर्टिफाइड सिस्टम्स होंगे, वो भी टॉप ग्रेड क्वालिटी के। अब रेल सफर सिर्फ रास्ता नहीं, एक सिक्योर जर्नी बन रहा है। देश बदल रहा है और हर कदम कैमरा देख रहा है।